वेरी गुड। करते हैं एक बार। वेरी गुड, वेरी गुड। करो, वेरी गुड। करो, वेरी गुड। देखते हैं पहले से कैसा हुआ। चलना देखो। ढेर अच्छा है। ढेर अच्छा। चलो कोई नहीं, ये आ जाएगा नॉर्मल आपका कर्व। ठीक है, चलिए थैंक यू। लॉर्डोसिस कर्व के लिए एक चीज़ और बहुत अच्छी करने वाला हूँ मैं, जो कि स्पाइन के कर्वेचर को मेंटेन रखती है। जिनका लॉर्डोसिस कर्व कम हो जाता है, नॉर्मल लेटिए इस पर और उठिए। ठीक, लेट जाइए, नॉर्मल लेट जाइए, पैर सीधी कीजिए। ठीक है, इस पर हम लोग लिटालते हैं तो स्पाइन कुछ इस टाइप से मूवमेंट में आती है। जो लॉर्डोसिस कर्व होता है वो पीछे की ओर ऐसे करके झुकता है और फाइनली इस तरह से। और जो फ्लैट हो जाती है, लॉर्डोसिस कर्व नहीं रहता तो वो कुछ इस तरह से हो जाती है स्पाइन, इस तरह से। अब लॉर्डोसिस कर्व होगा तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगी। तो पोस्चर में काफ़ी ज़्यादा जो इम्प्रूवमेंट आते हैं। पोस्चर ख़राब हो तो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। पैर में दर्द, कमर में दर्द, गर्दन में दर्द, चक्कर आना, भारीपन, हाथों में दर्द, झंझनाहट, बहुत सारी टिंगलिंग सेंसेशन होती है। यहाँ तक कि चेस्ट में भी कई बार पेन होता है। तो पेल्विक में कई सारे जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं, जैसे एसआई जॉइंट पे हो जाते हैं, है ना। और लेग लेंथ भी कम हो जाती है, पैर छोटे बड़े दिखते हैं। कहूँ लेग लेंथ चेक। तो हाथ पीछे रखो, दोनों हाथ को पीछे। गुड। देखिएगा इस पैर की लेग लेंथ बिल्कुल ही कम है, क्योंकि इस वाले की नॉर्मल है और इस वाले पैर का अंदर को धंसा हुआ है। दिखा सकता हूँ मैं, दोनों ऐसे करके देख सकते हो। अंगूठे एक दूसरे पे चढ़ रहे हैं। आप टेढ़े मत हो जाइए। ये लेग लेंथ कम है, यानी ये पैर शॉर्ट है और ये वाला पैर नॉर्मल है। अब ये प्रॉब्लम कहाँ से है? ये प्रॉब्लम पेल्विक से हो सकती है। तो देखते हैं इसको एडजस्टमेंट करके। ये है इनका एक्सरे, जो कि शायद आप लोगों को देख पा रहा होगा। इस एक्सरे में आप देख सकते हो स्पाइन का लॉर्डोसिस कर्व देख सकते हो। L4 देखो, L1 2 3 4, वो L1 2 3 4 5, ये L1 है, L2 है, L3, L4, L5, ये S1। इन सब का देख सकते हो कर्व नॉर्मल हो गया, रिड्यूस हो गया, कम हो गया है। ये लॉर्डोसिस कर्व जो स्पाइन में कर्व होता है, ये कर्व कम हो गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो पेल्विक में हल्का सा गैप दिख रहा है। ये वर्टिब्रीज हैं और यहाँ से केवल हमने आइडिया लिया है। इससे हम लोगों को पता चलता है कि लॉर्डोसिस कर्व कम है। इसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ रही है, शॉर्ट लेग लेंथ वो कम हो रही है। करते हैं, फिर पैर को एक बार चेक करते हैं। नॉर्मल छोड़िए पैर, लूज। मुझे लग रहा है कि अब लेग लेंथ काफ़ी हद तक क्योर हुआ है। चेक करते हैं लेग लेंथ। लेग लेंथ इज इक्वल। जो लॉर्डोसिस कर्व है वो भी कम हो गया है काफ़ी, ये वर्टिब्रीज का। और वर्टिब्रीज आपस में फ्यूजन हो रही हैं। ये जो इनका मूवमेंट होते हैं ना, ये रिस्ट्रिक्ट हो रहे हैं, यानी कि ये एक तरह से प्रॉपर पूरा मूवमेंट नहीं ले पा रही। जितनी भी सारी वर्टिब्रीज हैं, कुछ इस तरह के इनमें मूवमेंट होते हैं, रोटेशन और फ्लेक्शन होता है इसी की वजह से। अब ज़रा स्पाइन को मैनिपुलेट करते हैं अच्छे से कि बस। इसको हमने एडजस्ट कर लिया है। फाइनली इसको एक बार चेक करते हैं। इनके यहाँ पर जो है L1 के लेवल पे जो है यहाँ पैल्पेट करते हैं।
और इधर L4 L5 और ये S1 इधर के साइड, और इधर को लेके चलते हैं और अच्छा से एक साउंड क्रिएट होता है। जैसे कि देखिए, उठ के बैठिए, घूमिए, घूमो घूमो, सिर उधर कर लो, पैर इधर कर लो, लेट जाओ जैसे लेटे थे साइड से। पेशेंट को सेम पोजीशन में लेटा देते हैं, पैल्पेट करके देखते हैं प्रॉब्लम किस जगह थी, क्योंकि यहाँ लॉर्डोसिस कर्व की प्रॉब्लम है और वैसे भी इनको डिस्क में प्रॉब्लम है। तो एक बार चेक करते हैं। वेरी गुड। चलते हैं, भी इक्वल किया था लेकिन थोड़ा सा इसमें शॉर्टनेस आपको दिख रही होगी शायद। हो सकता है, पता नहीं कैमरामैन से फोकस हो पाए या नहीं हो पाए पैर। वेरी गुड, वेरी गुड। सीधे हो जाना, हाथों को यहाँ रखते हैं, गहरी सांस लेते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। इसमें भी एक अच्छी क्वालिटी का आपको साउंड सुनाई देगा, जो कि एडजस्टमेंट का आपको साउंड होता है। क्लिकिंग साउंड होगी और सुनाई देगी आपको, पॉपअप टाइप की। चलिए, पेशेंट से बोलते हैं टेक अ डीप ब्रीथ, गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, फिर एक बार गहरी सांस, छोड़िए, गहरी सांस। वेरी गुड, छोड़िए, ठीक, वेरी गुड, वेरी गुड। नॉर्मल लेटिए, हाथ छोड़िए, नॉर्मल, वेरी गुड, वेरी गुड। एक बार इधर कोई गर्दन कर लो। चलते हैं नेक के एडजस्टमेंट की तरफ। थोड़ा मोबाइल कम चलाइएगा, ठीक है। इनके नेक में देख सकते हो बोन C5 C6 C7 पे बोन का जो है फ़ोन चलाने के कारण नेक आगे की ओर जा रही है, नॉर्मल लेवल से कर्व आगे की ओर जा रहा है, जो कि नॉर्मल नहीं है। ठीक, छोड़िए, नॉर्मल लूज छोड़िए। इसमें भी आपको एक अच्छी सी साउंड आवाज़ जो क्रिएट होगी वो आपको सुनाई देगी, ओरिजिनल। ठीक, नॉर्मल लूज, देखिए आया। वेरी गुड, आप मत कीजिए, फिर एक बार। वेरी गुड, लूज छोड़ दो मेरे पे, ठीक, लूज, ठीक, ठीक। पहले से थोड़ा बहुत जो है बेटर लग रहा है, और फाइनली इसकी कुछ सेटिंग और होंगी तो ये नॉर्मल हो जाएगा। और आके लेटिए इस पे।